बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करते हैं आपके यहाँ पर सब ठीक ठाक होंगे, सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। दोस्तों मेरी दुआ हरदम आपके साथ है। चलो दोस्तों, आज का शौक़ करते हैं, आपको दिखाते हैं आज का शौक़। दोस्तों चले मेरे साथ रहना, आपको कबूतर मैं बाहर निकालूंगा और आज को आपका शौक़ कराते हैं। देखिए मेरा शौक़ आज का। चले दोस्तों, वीडियो शुरू से लेके आखिर तक देखा करें दोस्तों। चले कबूतरों को बाहर निकालते हैं, फिर वीडियो कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों कबूतरों को बाहर निकाल दिया, तावा भी दे दिया दोस्तों कबूतरों को। आओ आओ, तावा दे दिया दोस्तों कबूतरों को। अभी उठाते हैं दोस्तों, चलें मेरे साथ रहना दोस्तों। कबूतर उठाते हैं। दोस्तों बिल्डिंग के पीछे से घूमे कबूतर। तो कबूतर बिल्डिंग के पीछे निकल गए हैं। जैसे ही वापस आएंगे फिर आपके साथ वीडियो कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। तो कबूतर वापस आ रहे हैं, इसलिए आप देख रहे हैं कबूतर वापस आ गया। पहला हाथ थोड़ा आगे भेज के बुला लिया मैंने घर समझाने के लिए। चले दोस्तों, अभी उठाते हैं कबूतरों को और सीटी दबाते हैं ताकि कबूतर आगे जाए। चले मेरे साथ रहना दोस्तों, अभी थोड़ी देर बाद उठाते हैं, वीडियो कंटिन्यू करेंगे। चले दोस्तों, कबूतर उठा रहे हैं अभी। तो कबूतर चले गए आगे, इसलिए वापस आएंगे, वीडियो कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। कुछ कबूतर वापस आ गए और कुछ कबूतर चले गए हैं दोस्तों। 5-1 कबूतर चले गए हैं लंबी में, कुछ कबूतर वापस आ गए दोस्तों। चले वो भी जैसे ही आएंगे वापस तो दोस्तों वीडियो कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। 5 कबूतर जो गए थे वो भी वापस आ गए हैं, ये आ रहे हैं दोस्तों। एक कबूतर उसके साथ आया लेके। आओ आओ, आओ। एक कबूतर लेके आया दोस्तों, लेकिन वो निकल गया। चलें दोस्तों, फिर से उठाएंगे कबूतर, वीडियो कंटिन्यू करेंगे। चलें मेरे साथ रहना दोस्तों, मेरा शौक़ देखें आज का। चलें दोस्तों, वीडियो कंटिन्यू करते हैं। कबूतर उठा रहे हैं अभी। दोस्तों पिलके को मैंने बंद कर दिया, पिलका रोक पलटा रहा था इन कबूतरों को, इसलिए पिलटे को मैंने बंद कर दिया। तो आगे एक टुकड़ी उड़ी है, उसमें शायद कबूतर जाके कुश्ती पकड़े दोस्तों। कबूतर चले गए दोस्तों, इस तरफ निकल गए दोस्तों। अभी जैसे ही वीडियो कंटिन्यू करेंगे, जैसे ही कबूतर दिखेगा दोस्तों। कबूतर गए हुए हैं वो टावर के पास, वो जैसे बीच में दिख रहा है ना आपको, टावर दरख्तों के बीच में सेंटर में जो टावर दिख रहा है उसके पास है। उसके ऊपर ऊपर घूम रहे हैं कबूतर। सो क्रॉस करके अभी उस तरफ निकल गए दोस्तों। जैसे ही कबूतर वापस आएगा वीडियो कंटिन्यू करेंगे, आपको दिखाएंगे दोस्तों। कबूतर आ चुके हैं, इधर से ही आ रहे हैं दोस्तों, सामने से। अब देखते हैं दोस्तों घर की तरफ आते हैं कि जाते हैं। ये ऊपर निकलेंगे, यहीं पर ही कबूतर आए हुए हैं।
ये देख रहे हो दोस्तों, ये आ गया कबूतर, ये आ गया दोस्तों। कबूतर कोई नहीं लाया, घूम के आ गया दोस्तों लंबी से। आओ आओ, फिर से दोबारा जाने का मूड है इनका, तो मैंने इनको बुला लिया है अभी, क्योंकि जंगला वापस आ गया था। चलें दोस्तों, फिर से वीडियो कंटिन्यू करेंगे जैसे अभी उठाएंगे। चलें दोस्तों, वीडियो कंटिन्यू करते हैं, कबूतर उठाते हैं अभी। तो कबूतर चल उठा दिए। दोस्तों कबूतर हो गए मैं, अब वीडियो कंटिन्यू करेंगे जैसे ही कबूतर वापस आएंगे दोस्तों। शायद कबूतर में कुश्ती पड़े दोस्तों। कबूतर एक अपना पलट के वापस आ रहा है, बाकी चले गए आगे। चले मेरे साथ रहना, वीडियो कंटिन्यू करेंगे जैसे ही कबूतर वापस घर पे आएगा। दोस्तों ये देखें, जंगला वापस आ गया भाग के घर पे। ये उधर मांझे पे टकरा गया था कबूतर, इसके लिए कबूतर घर पे निकल के आ गया। बाकी कबूतर चले गए दोस्तों, जैसे आएंगे वीडियो कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। बाकी कबूतर भी आ चुके हैं, ये हैं वापस आने की उमंग में नहीं है, ये जाने की वापस जा रहे हैं दोस्तों। ये वापस ही जा रहे हैं दोस्तों, कुछ जूम करके दिखाता हूँ, जूम में दिखेंगे नहीं दोस्तों। कबूतर वापस चला गया। चलें दोस्तों, वीडियो में कंटिन्यू करेंगे जैसे ही कबूतर आएगा घर पे। दोस्तों कबूतर आ गए हैं घर पर, कबूतर कोई भी नहीं आया इसके साथ। चलें वीडियो को फिर से उठाते हैं और वीडियो फिर कंटिन्यू करेंगे, आपको दिखाएंगे दोस्तों। आओ चलें दोस्तों, वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो कबूतर उठा दिए, तो ये घूम गया, तो चला गया कबूतर। जैसे ही अभी दिखेगा फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। बिल्डिंग के पीछे, घर के पीछे चला गया दोस्तों। जंगला वापस आ चुका है, बाकी कबूतर सब चले गए दोस्तों। जंगला वापस आया कबूतर दोस्तों, 4D के सेक्टर में घुसा हुआ है कबूतर। 4D में घुस गया, हाई टेंशन क्रॉस करके दूसरे सेक्टर में गया है। वो आगे वाला सेक्टर पड़ता है 4D का, वहाँ कबूतर गया हुआ है। अभी जैसे ही वापस आएगा फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे दोस्तों। कबूतर वापस आ चुके हैं, ये आ रहे हैं सामने, ये टावर के पास है, ये खंबे के पास से ऊपर होंगे दोस्तों। कबूतर मेरे को अंदर लग रहे हैं शायद दोस्तों। कबूतर कोई नहीं है, अपने ही सारे वापस आ गए। आओ ओ तो आ गए कबूतर। चलें दोस्तों, फिर से जैसे ही उठाएंगे कबूतर फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे। तो देख रहे हैं कबूतरों की कुश्ती हो गई है। ओ ओ ओ ओ ओ पर आते आते चले गए दोस्तों। चले फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे अब जैसे ही कबूतर उठाएंगे दोस्तों। चले मेरे साथ रहना, अभी शौक कराएंगे कुश्तियों का दोस्तों। कबूतरों की कुश्ती हो गई, ये कबूतरबाज के साथ लंगर में ये 3 कबूतरों के साथ कुश्ती पड़ गई दोस्तों। देख रहे हैं ये कुश्ती हुई भी है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, कुश्ती पड़ गई, ये देखें दोस्तों, कुश्ती हुई भी है कबूतरों की। ये कबूतर अगले वाले ने तोड़ मरवाई, हमारे अपने ऊपर से निकले दोस्तों। अपने कबूतर अभी आ रहे हैं।
दोस्तों अपने कबूतर ये रहे, मैंने नहीं बिठाए दोस्तों, उड़ा के रखे हैं ताकि कुश्ती पड़े। ये कबूतरबाज पीछे वाला ऐसे कबूतर है, पीछे कबूतरबाज के हैं दोस्तों। इनसे पहले सीज़न में हमने शौक किया था, इस बार दोस्तों दोबारा हम फिर इंशाल्लाह कबूतर लाएंगे, मज़ीद शौक करेंगे, आपको दिखाएंगे दोस्तों। चलें दोस्तों शौक कराते हैं आपको। तो वही तो हम बोल रहे वो हो रहा वो जावर के पास। चलें दोस्तों कबूतर को बुलाते हैं। ओ चलें दोस्तों वीडियो कंटिन्यू करते हैं। कबूतर उठा दिए दोस्तों। तो ये कबूतर इसके साथ शायद पड़ेगी दोस्तों कुश्ती। तो आगे जा रहे हैं। ये कबूतर अपना इस पे लगा एक कासना। तो अपने कबूतर ये रहे, कासना उधर से निकल गया दोस्तों, अपने कबूतरों में वापस लग गया। ओ! चलें दोस्तों आओ। आओ कबूतर बुला दिए दोस्तों। चलें फिर से वीडियो कंटिन्यू करेंगे जब उठाएंगे दोस्तों। कबूतरों ने कुश्ती पकड़ी हुई है, कबूतरों ने कुश्ती पकड़ी हुई और ये आ रहे हैं दोस्तों कबूतर। कोई कबूतर नहीं आया दोस्तों, मूड बनाते हैं, एक ना एक दिन आ ही जाएंगे दोस्तों। चलें दोस्तों फिर से वीडियो कंटिन्यू करेंगे जैसे ही कबूतर उठाएंगे। दोस्तों कबूतर उठा रहे हैं हम दोबारा। कबूतर उठा दिए दोस्तों। ये जा रहे हैं दोस्तों। दोस्तों फिर से कुश्ती पकड़ेंगे, वो पार्टी के कबूतर ऊपर किए हुए हैं दोस्तों, ये कुश्ती पकड़ेंगे दोस्तों अभी। ये दोस्तों कबूतरों ने कुश्ती पकड़नी है, ये कबूतरों ने कुश्ती पकड़ ली दोस्तों। क्या आप देख रहे हैं ऊपर नीचे हैं, वो आगे वाली पार्टी ने फेंक दिए दोस्तों। चलें दोस्तों अब कबूतर आ रहे हैं, बिठाते हैं। ओ! आगे वाली पार्टी ने दोस्तों कबूतर फेंक दिए थे, अपने उसे घर से निकल के आ रहे हैं। चलें दोस्तों फिर से उड़ाएंगे कबूतर, वीडियो कंटिन्यू करेंगे। चलें दोस्तों कबूतर उठा रहे हैं। दोस्तों ये नफ्ते को बाहर छोड़ा हुआ मैंने, टेप लगा हुआ, ये नफ्ता जो पकड़ा था मैंने इसको खोलूँगा अभी।
चलो दोस्तों, कबूतर उठा दिए। जंगला जो है वो कबूतर अपना घूम रहा है ना, घर पे नपता, तो उसको देख के वापस आ रहा है। तो अपने ये जा रहे हैं। चलें दोस्तों, अभी जैसे ही कुश्ती पड़ेगी आपको दिखेगी। कबूतरों की कुश्ती होगी। अभी यहीं पर ही घूम रहे हैं दोस्तों। कबूतर अभी लंबी नहीं जा रहा, पहले कबूतर दूर दूर जा रहा था, वीडियो में दिखा नहीं पाया था मैंने आपको। अब दोस्तों कबूतरों की कुश्ती होगी, आगे पीछे हैं। तो ये कुश्ती हो गई दोस्तों, कबूतरों की आगे पीछे ही है। ये देखें दोस्तों, ये कबूतरों की कुश्ती हो गई है, जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में। ये कुश्ती हो गई दोस्तों कबूतरों की। तो ये कबूतरों की कुश्ती पड़ गई। दोस्तों कबूतर कोई नहीं चढ़ के आया। चलें दोस्तों, वीडियो फिर कंटिन्यू करेंगे जैसे ही अब दोबारा उठाएंगे। चलें दोस्तों, आज का शौक यहीं पर ख़त्म करते हैं दोस्तों। चलें, कल मिलेंगे आपको नई वीडियो के साथ। आज का शौक यहीं पर ख़त्म करते हैं दोस्तों। जो मेरे चैनल में नए और शौकीन हजरात, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन दबाना ना भूलना, घंटी का बटन दबाना, ताकि मेरी हर वीडियो अपलोड जैसे ही करूँ आप लोग को मिल जाए। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों, थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो।